ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਅੰਦਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬਣਿਆ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ 2 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਚੱਲਾ ਹੈ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਨਾਕਾਮੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਫਦ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਡੀਸੀ ਨੂੰ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਟਿੱਕਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਅਨਿਲ ਜੋਸ਼ੀ ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਨੇ ਅੰਦਾਜ਼ੀਏ ਲਗਾਤਾਰ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਕਿੱਲਤ ਔਰ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਪਾਵਰ ਕੱਟ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿਵਸਥਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਡੀਸੀ ਦਫ਼ਤਰ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਤਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਅਨਿਲ ਜੋਸ਼ੀ ਨੇ ਅਨਿਲ ਜੋਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਜੀ ਭਾਅ ਜੀ ਜਿਹੜਾ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਅੰਦਰ ਸਰਕਾਰ ਬਣਿਆ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਜ਼ੀਰੋ ਆ ਦਿੱਲੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਣਖ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਸੁੱਟਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਜੋ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਹਰ ਸਪੀਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਹਰ ਸਪੀਚ 'ਚ ਕਹੀ ਸੀ ਚੱਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਹਰ ਸਪੀਚ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਰਿਮੋਟ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ MLA ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕੁਸਕਣ ਨਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਨ ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨੌਲੇਜ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਦਾ MOU ਸਾਈਨ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਸਾਈਨ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਸਿਰਫ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ TV 'ਤੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੀ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਕੋਈ ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਅਤੇ ਉਹ ਪਲੱਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਦੇਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਦਿੰਦੇ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ 5 ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਬਾ ਕੇ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਫੋਟੋ ਜਾਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਪੰਜਾਬ ਭਵਨ ਦਿੱਲੀ ਚਲੇ ਜਾਓ ਸਾਰੇ ਆਫੀਸਰ ਉੱਥੇ IAS ਆਫੀਸਰ ਉੱਥੇ ਕੈਂਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਦੀ ਚੀਫ ਸੈਕਟਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਸੈਕਟਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਆਪ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਉਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰਕੇ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਇੱਥੇ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਨਾ ਉੱਪਰ ਅਫਸਰ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਰਾਘਵ ਚੱਡਾ ਜੀ ਨੂੰ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੰਦੀਪ ਪਾਠਕ ਜੀ ਨੂੰ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਉੱਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੱਗ ਗਏ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਹ ਰਬੜ ਦੀ ਸਟੈਂਪ ਰਿਮੋਟ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਮੋਹਰੇ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਦੱਸਣਾ ਆ ਵੀ ਇਹ ਹਵਾਵਾਂ ਫੜਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਣਖ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਸੁੱਟਦੀ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਆਈਡੋਲੋਜੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਉਸ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰੀ ਦਫ਼ਤਰ ਨੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਪੱਗ ਬੰਨਣ ਨਾਲ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਬਣ ਜਾਣਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤਰਾਈ ਤਰਾਈ ਹੋ ਗਈ ਆ ਇੱਕ ਵੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਆ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਬਣਦੀ ਦੱਸ ਰਹੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜੋ ਵਾਅਦੇ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਹਰ ਸਹੂਲਤ ਜੋ ਸਾਡੇ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਅੱਜ ਇਹ ਲਾਰੇ ਲਾ ਰਹੇ ਆ ਅੱਜ ਬਿਆਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਜੇ ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਕਰਾਂਗੇ ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਬਿਜਲੀ ਕਰਾਂਗੇ ਫ੍ਰੀ ਅਤੇ ਜਿੱਦਣ ਕਰਨੀ ਉੱਦਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਚੌਂ ਚੌਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੁੜ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇਣਗੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਉਹ ਪਲਾਂਟ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਤਾਂ ਜੋਕ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਆ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਵੀ ਇਹ ਜਿੰਨੀ 300 ਯੂਨਿਟ ਇਹਨਾਂ ਫ੍ਰੀ ਦੇਣੀ ਬਿਜਲੀ ਅਤੇ ਇੰਨਾ ਮੀਟਰ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਹੀ ਸਾਡਾ ਦਿਵਾਲੀ ਤੱਕ ਹੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਤਹਿਸ ਨਹਿਸ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਣਖ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਧਰਨਾ ਲੱਗਾ ਇਹਨਾਂ ਸੱਦਿਆ ਕਣਕ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਝਾੜ ਜਲਦੀ ਗਰਮੀ ਪੈਣ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਘੱਟ ਗਿਆ 500 ਰੁਪਈਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਆਪਣਾ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੇ ਕੇ ਭੇਜਿਆ 500 ਰੁਪਏ ਕੁਇੰਟਲ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਨਸ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਦਵਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਆ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋ ਮੰਤਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ 1500 ਰੁਪਏ ਵੱਧ ਮਿਲੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੀ ਕਣਕ ਦੇ ਕਿ ਬੰਦਾ ਵਾ ਪਰ ਦੇਣ ਤੇ ਤਦ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿ ਕੇ ਭੇਜਤਾ ਉਹ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਕੱਢਦੇ ਆ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਕੱਢੀਏ ਕੱਲ ਵੇਖਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਲਾਇਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਨ ਹੈਡਲਾਈਨ ਕੀਤੀ ਸਰਪਲਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅੱਜ ਬਿਜਲੀ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੋਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਇੰਨੀ 300 ਯੂਨਿਟ ਬਿਜਲੀ ਤੇ ਦਿਵਾਲੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਬਿਜਲੀ ਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਆਉਂਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੁਕਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਦੇਣੀ ਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਝੋਨੇ ਦੀ ਬਿਜਾਈ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬਿਜਲੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਅਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਸਰਪਲਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਲਾਂਟ ਲਾਏ ਸੀ ਬਿਜਲੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਗਾਂ ਅਗਲੇ 1 ਯੂਨਿਟ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਇਹ ਬੋਨਸ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਇੱਕ ਇਹ ਜਿਹੜਾ MOU ਸਾਈਨ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸੁੱਟਦਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜੋ ਫੈਸਲੇ ਦਿੱਲੀਓਂ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅਦਾਰਾ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੋਈ ਘਰ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸਹੀ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਬਾਹਰੋਂ ਕਹੇ ਐਂ ਕਰ ਲਈ ਆਹ ਕਰ ਲਈ ਉਤਨਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹ ਵੇਖੂਗਾ ਵੀ ਕੀ ਗਲਤ ਆ ਕੀ ਸਹੀ ਆ ਕੀ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਉਹ ਆਪ ਫੈਸਲਾ ਕਰੂ ਤੇ ਸਹੀ ਚੱਲੂਗਾ ਇਹ ਦਿੱਲੀਓਂ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਰਿਮੋਟ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤਰਾਈ ਤਰਾਈ ਹੋ ਗਈ ਆ ਦੋ ਕੀ ਆਪਣਾ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਡੀਸੀ ਤੇ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਤੇ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ
पहुंचूगा ही ना सरकार को तो मीडिया दे, तो उपर तो कुछ नहीं है हर गल कि नाम ही दईए डीसी साहब नही गल तो पहुंच ही जानी है वो हर वे यही तो वेंदे रेंदे है कौन की आंदा उहदा तोड़ की लभना जोड़ की लभना है अमन कानून की स्थिति वेखो ड्रोन राही आरडीएक्स आ रहे हैं जिहड़ियां देश विरोधी ताकत सिर चुक रही वा है ये जदों अक्षम कमजोर सरकार होंदियां उदों ही ये हिले होंदे आ ते ये जिहड़ा शुरू होया वा पंजाब दे व्यापारी दे विच इन्वेस्टर दे विच डर पैदा हो गया अखीला सवाल है लगातार अकाली दल पंजाब दे मुद्दियां ते पंजाब दे मुद्दियां ते लगातार अकाली दल जिहड़ा वो पैर लांदा रहा है हुण पंजाब दे लोक फिर एक बारी देखदे पए ने अकाली दल दे चेहरे वल वी अकाली दल की करन जा रहा हुण अगली रणनीति की बात है शुरुआत है हले बड़ा टाइम है वैसे तो लोगों को आप ही एहसास हो रहा हुण देना चाहिए हले क्योंकि कोई होर किसी ने थोड़ी किया लोगों ने गलती नहीं मैं कहूँगा गलती नहीं कहूँगा फैसला जिहड़ा वा ना वो हवावां फड़न दे चक्कर च नहीं असलीयत वेख के करना चाहिए जिहड़ा सारे पंजाब दे विच श्रोमणी अकाली दल ने प्रधान जी ने फैसला किया कि जिहड़े तकरीबन पंजाब दे विच सरकार बदली नूं दो महीने हो चले ने ते दो महीनों दे विच जो नवी जिहड़ी कह के आपां तब्दीली लियाउणी आ बदलाव लियाउणा वो बदलाव तो की लियाउणा ही उल्टा पंजाब का नुकसान जिहड़ा वो आ रहा जलाण दा डर दा मसला बणिया बैठा तुसीं देखिआ रोज़ लुट्टां खोहां रोज़ ही किधर कि गोली चल जाती कि कुछ हो जाता और जिन्ना दिल्ली समझौता जोड़ा कर रहे वो पंजाब के अधिकार उत्थे गहने रखा है पंजाब के अधिकार ही उन्होंने ले दिल्ली तो आप लेना कभी इस तरह होया ही नहीं वो मंग पत्र दिता भी उन्होंने तुम वापस लो लोगों के छाया भी नहीं किया कि है लिख के दे के आए हैं और अज कणक जरा किले की प्रति एकड़ जी तकरीबन काफ़ी घटी है 10,000 मुआवजे की मांग की भी सरकार ने उन्हां किसान वीरां नूं जिन्हां दे खर्चे भी नहीं पूरे वो मुआवजा नाल देना चाहिए और डीजल ते जिहड़ा गैस दे रेट वधे ने वो उन्हां दे जिहड़ा वाइट है पंजाब दे अधिकार थले सूबियां दे अधिकार थले हुंदे उह घटाउणे चाहिए आ महंगाई दा लख तोड़ अगे होई है और बड़ी बदलाव की वड्डी गल की रेता की होर कई गल्लां करदे सी आ करदन अज रेता उस तों भी महंगी हो गई पहलां तों भी ज़्यादा महंगी हो गई महंगाई जिहड़ी आ छाला मारदी जिहड़ी आ दो महीनां दे विच कित्थे दी कित्थे चल गई इस करके सारे लोग हुण तराश तराश कर लगे अज सारे पंजाब की संगत की आवाज़ जिहड़ी आ श्रोमणी अकाली दल ने 5-4 पॉइंटां दे राही डी साहिबानां नूं लिख के मंग पत्र दिते ने भी वो बचाओ ता जो सुती जिहड़ी सरकार एडी छेती सौंगी जिहड़ी दो महीने च जाग के ते लोकां नूं साफ दवे एक पंजाब नूं दिशा देण वास्ते गल कीती पंजाब नूं एक नरोई सोच देण वास्ते गल्लां करन दा भी बदलाव चाहीदा ये जिहड़ियां पार्टियां दूजियां उन्हां नूं वेख लिया पर उन्हां तों उल्ट भी जाके कई कुछ जिहड़े समझौते जां होईआं गल्लां कर रहे हैं भारत का डैम जिहड़ा उत्थों पानी भी दिल्ली नूं उन्हां दे दित्ता जिहड़ा कदी जाण नहीं आला इस करके सारीआं गल्लां उहदे विच अज डीसी साहिबानां नूं मंग पत्र सारे हैडक्वार्टरां दे जिलिआं दे विच श्रोमणी अकाली दल ने फैसला किया प्रधान जी ने सारी सीनियर लीडरशिप ने भी वह जाके दे के वो सारे ने उस तो बाद फिर अगला जो प्रोग्राम हो गया फिर अकाली दल शुरू करेगा नहीं एक प्रॉपर सिस्टम होंदा अपने स्टेट सारे देश च भी आ स्टेटा च भी आ भी पहला तो डी साहिबानां नूं ये गल दी भी उत्थे लोगों के आ जिहड़े मसले ने वो शुरू होंदे प्रॉपर जिहड़ा सिस्टम बनिया बैठा और उस तों बाद अजे दो महीने होए ने दो महीने अजे महीना दो महीने होर वेख के फिर अगला जिहड़ा प्रोग्राम आ संगतां दे मैं तुहानूं दस्सिया भी तराश तराश कर रहीआं संगतां दे पछता रहीआं जिहड़े इन्हां नूं पा बैठे वोटां तजर्बा किसी दे कोल कोई नहीं कि नवीं सारी तुहानूं पता जिन्नी लीडरशिप सारी आई इस करके जे मौका दित्ता असीं सिर चुकाया पंजाब दी संगत दे मतलब फैसले ते भी जो फैसला लोगों दिता सही दो जो पर फैसले में हूँ ये किस तरह वेख रहे की कर रहे तुम पता रोज़ ही नवी तो नवी कोई गल आ रही अमल किसी तो कोई नहीं देना लेना कुछ नहीं रेता भी हूँ डबल हो गया जो बड़ा तगड़ा रेत इन्हें रौला पाया इस तरह लिक्विड की गल करते अच्छे कोई सुधार की पॉलिसी नहीं आ रही अल्टीमेटम इन्होंने मंग पत्र किया भी अभी महीना दो महीने अजे वेखा टाइम थोड़ा लोगों की उदू बाद फिर अगला प्रोग्राम जोड़ा अज डीसिया तो बाद मुड़ के गवर्नर साहब ने भी सीनियर लीडरशिप थोड़े दिन पहला मिली है उस तो बाद फिर प्रोग्राम जोड़ा दिता जाएगा अज जी मैं एक नहीं श्रोमणी अकाली दल के दो वक्रे वक्रे वफद मिले ने सो मेरी निजी जानकारी में यह नहीं भी श्रोमणी अकाली दल अमृतसर जिले में रूरल तो अर्बन का कोई अलग अलग विंग हैगा क्योंकि बाकी जिले में अक्सर एको ही वफद आके मिलता होंगे सो पहला जोड़ा वफद है वह मैं सवेरे
जो उन्होंने टाइम मेरे तो लिया सी आके मिल के अपना मेमोरेंडम दे गए सी, जो भी उन्होंने मंगा रखी हैं जो कि सरकारी विधि है उसके मुताबिक असी वो जिहड़ियां मंगा हैगियां सरकार नूं भेज देंगे ते अगली कार्रवाई जिहड़ी सरकार दे पद्धर ते देखो जी, ये बड़ी सिंपल जी गल हैगी है। मैं पब्लिक डीलिंग का एक फिक्स टाइम रख्या हुंदा हैगा, कोई भी जिहड़ा व्यक्ति विशेष हैगा वो प्रायोरिटी नहीं क्लेम कर सकता। जिहड़ी जिहड़ी भी मेरी बड़ी सिंपल एक तरतीबवार तरीके नाल मैं हर किसी नाल मिलदा, जिहड़ा मैनू फोन आया सीगा वो वफद मैनू स्पैशली टाइम पर आके मिलना सीगा, वो वफद उस टाइम पर आके मैनू मिल गया। उस तो बाद जे कोई भी वफद आंदा है तो उन्होंने लाइन में जे उन्होंने तो पहला कोई भी पब्लिक का मैंबर खड़ा है तो उन्होंने मिलया जाऊगा, उस तो बाद ही जिहड़ा है वफद का नंबर आऊगा। मैं इस मामले बिल्कुल क्लीयर हाँ अपनी पॉलिसी में, 11 तो जो 1:30 का टाइम होंदा वो मिलन का होंदा है, उस तो अलावा जे मैं किसी दिन नहीं मिल सकता क्योंकि मेरे रुझेवें होर भी हो सकते हैं तो बकायदा ADC जनरल की यही ड्यूटी है कि वह वफद नूं रिसीव करे। ADC भी वधीक डिप्टी कमिश्नर ही होंदे ने, वह सरकार नूं उन्ना ही रिप्रजेंट कर रहे हैं जिन्ना मैं कर रहा। सो मेरी बेनती यही होंदी है पब्लिक नूं, जे तुहाडा काम कोई बहुत अर्जेंट है तो मैं किसी अपने रुझेवे करके नहीं मिल पा रहा है तो तुसी ADC जी साहब नूं मिल लो। पर कई बार पब्लिक इंसिस्ट कर दी है नहीं जी असी तो DC साहब नूं ही मिलना, फिर देखो जी मजबूरन उन्हां नूं भी इंतजार करना पड़ेगा। सो मेरी कोशिश यही होंदी है कि मैं किसी नूं भी अपने दरवाजे जी मेरे को आया है तो वापस ना मिलूं। एक तो जी इन्हां दी जिहड़ी हैगी है बिजली की समस्या के बारे हैगी है डिमांड, दूजी जिहड़ी किसानां दे मुआवजे बारे हैगी है। एक जिहड़ी मैनूं पहला वफद दस के गया सी भी जी साडियां आप दियां सिक्योरिटियां कुछ असी पुराने मिनिस्टर्स हैगियां कुछ असी XMLAs हैगियां साडे ते सिक्योरिटी थ्रेट्स हैगे ने, साडी सिक्योरिटी विड्रॉ की गई है। सो उहदे बारे उहनां दी निजी डिमांड सीगी। बाकी जिहड़ियां जनतक डिमांडां हैगियां जिवें मैं तुहानूं दस्सिया अमन कानून दी हैगी है, डीजल पेट्रोल दी वधदी महंगाई नूं लै के हैगी, इह सारियां हाँ जी साडे कोल। केवल ये जथेबंदी का नहीं जी, कोई भी जथेबंदी जब डिप्टी कमिश्नर नूं आके कोई भी मेमोरेंडम देती है तो उसकी जिहड़ी योग विधि होंदी है उही होंदी है कि असी वो मेमोरेंडम सरकार दे संबंधित महकमे जिदे नाल भी वो मंग संबंधित होंदी है उन्हां दे मुख दफ्तर विच भेज देंगे। जिहड़ियां मंगा मेरे लैवल ते होंदियां जी वो असी बकायदा जथेबंदियां नाल डिस्कशन करके अपने पद्धर ते रिजॉल्व करदे हैगे आ। जिहड़ियां मंगा बियॉन्ड मेरे तो गवर्नमेंट वालियां होंदियां उही सिर्फ मेमोरेंडम दे रूप विच असी सरकार नूं भेजदे हां। तां श्रोमणी अकाली दल बादल दे आगू तलवीर सिंह गिल भी इत्थे पहुंचे ने, गलबात कर लैंदे आ। सर अज जिहड़ा DC नूं मेमोरेंडम देण वास्ते पहुंचे हो, की विच मेमोरेंडम च मंगा जिहड़ियां? देखो मंगा काफ़ी ने क्योंकि जिहड़े साडे पंजाब दे लोकां ने बड़ा वड्डा फतवा दे के भगवंत मान जी की सरकार बनाई सी, और भगवंत मान जी ने भी कोई वादे करन च लारे लाउन च कोई कसर नहीं छड़ी कि तुहानूं निर्विघन 24 घंटे बिजली सप्लाई मिलेगी, जिहड़ी मैनूं लगदी कि 24 घंटे आ ही नहीं रही हुण। और तुसीं वेख्या कि पहलां किदां लोकां ने हाहाकार मचाई, बत्ती तो लोग चीके, लोग पाणी तो चीके, लोग जिहड़े ना वड्डे वड्डे लोकां नूं सबजवाज विखाए कि साडी सरकार बनते पहले हफ्ते तुहानूं 300 यूनिट माफ देंगे, वह भी कुछ नहीं होया। और इन्हां ने बीबियां नूं कहा सीगा कि 1000-1000 रुपया देवेंगे, वह भी कुछ नहीं होया। और होर भी तुसीं वेखो कि डे बाई डे उन्ने दिन सरकार बनी नूं नहीं होए जिन्हें पंजाब च मर्डर हो चुके आ, और कानून नां दी कोई चीज़ ही नहीं पंजाब च रह गई। तो जिहड़े साडे चीफ मिनिस्टर साहब ने वो कभी आम ही वेखण नूं मिलदे ने, बदली पुलिस ते उही है ना जज्बा, ते उही पुलिस ते पंजाब पुलिस जज्बा नहीं। देखो जे उतों डर होगा तो थले किसी ने काम करना, जे मालिक का डरना ना हो, मालिक जदों बाहरलियां स्टेटां च फिरदा रहेगा हिमाचल च जाके गुजरात च जाके दिल्ली जाऊगा तो फिर पुलिस ने भी बेचारी ने आपका काम उत्थे कर रहे। और ये जिम्मेवारी कि बनती है जदों ये पहला भगवंत मान जी कि दोषी ठहराते होंगे सरकार ठहराते हैं, तो अच्छ अपनी सरकार है तो आप दोषी नहीं ठहराने। हूँ किड्डिया बड़िया पंजाब गल्लां वापर दियां, तुसीं आ छोटा जिहा मसला ही आ जिहड़ा 2-4 दिन तो पहला वो बग्गे वाला किड्डा मशहूर होया सी, किड्डा बहुत कोई चीफ मिनिस्टर साहब का कोई बयान आया, और जो पंजाब तो सरकार चले तो बयान आवे ना। सो इस करके जो सरकार जी पंजाब तो नहीं चल रही, पंजाब तो बाहरों चल रही है, वह करके अच्छे अं सारा कुछ लिख के एक मेमोरेंडम के रूप से DC साहब को देने वास्ते आए। बग्गे की क्या समझ भी जो मेन मुद्दे पंजाब के कितना ना कि साइड से लाने वास्ते अजिहिया हरकत की जा रही? देखो भगवंत मान कहता ही कि अकालिया की कांग्रसियों की काटोकलेश नहीं मुकनी तो सानू मौका दो, आप इन्होंने की कर लिया हूँ BJP के आम आदमी की काटोकलेश ही आ।
केजरीवाल की दिल्ली च नहीं दल कर देंगे अगले पुलिस के उन्हें पंजाब वाली यूज़ करनी शुरू कर दी। सो इस करके अगले नूं कहना बहुत सौखा वा, यूज़ नहीं है पंजाब की पुलिस का जो दिल्ली जाके कभी पहले अलका लांबा से केस दर्ज होंगे, उस समय कुमार विश्वास से हो जाता, उस तो बाद तेजिंदर बग्गा निशाना बना, पंजाब पुलिस लैके आप कड़ा कड़ रहा है, रंजिश कड़ रहा है। जो कोई एक ट्वीट भी कर देता यार, ट्वीट ना कड़ी इन्हों के सिर च किसी ने हिट मार देनी होती है, ट्वीट अगले की मन की मच्छा वा। मैं भी कोई बयान दे सकता, मैंने भी जो सही लगेगा मैं कर सकता, मैं एक आजाद देश के रह रहा, बोलन की आजादी है। तो तुम ये कह दी आवाज थोड़ा तो बलोगे, तो कड़ी शर्म असी सरकार के रहे हैं, कई ने सू चंगा भी कहा, कई ने सू माड़ा रहा, कांग्रेस रही है, कई ने चंगा कहा, कई ने माड़ा रहा, कभी यहोजा तो वतीर वेख्या नहीं कि किसी को माड़ा चंगा कहूगा तो उन्होंने फड़ के तुम दबा लोगे, उन्होंने नोट्स कढ़ो, जो नहीं तो उन्होंने फड़ के अंदर बदमाशी, पंजाब बंदे बाहरलियां स्टेटा च भेज के तुम लोगों की आवाज दबा लो। इन गलों का करके अच्छ मैमोरेंडम देने वास्ते आए हैं कि सानू पंजाब के रह के पंजाब के दुख तकलीफ को समझो, ना कि बदमाशियां करो, आप गिड़ा कढ़ो, इन वास्ते मैमोरेंडम लगातार श्रोमणी अकाली दल पहला दिन आया पंजाब ते पंजाबी ते राखी लई, तो क्या समझ जो डीसी ते एक नुमाइंदा हुंदे ने सरकारां दे, आप तो क्या समझ जो मैमोरेंडम दे के श्रोमणी अकाली दल दी ड्यूटी खत्म होगी? नहीं नहीं, असीं साडी ड्यूटी हमेशा ही अज दे थोड़ा लगे हुए हैं बड़े चिर दे, डीसी साडा फर्स्ट स्टैप जिहड़ा डीसा नूं मैमोरेंडम देना पैंदा वा, उस तो बाद पार्टी का जो भी हुक्म होगा, कोई धरने देने पैणगे, घराओ करने पैणगे, जो अं पहला भी करते रहे अगर भी करांगे तगड़े होकर पार्टी ते। इह ने तलवीर सिंह गिल तुम दिखा दिए अज एक वफद जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल का, जिहड़ा कि तलवीर सिंह गिल ने, साबका मंत्री अनिल जोशी ने, जिला प्रधान गुर प्रताप सिंह टिक्का ने, और साबका मंत्री गुलजार सिंह रणके ने, कई होर जिहड़े कि आगू साहबान इत्थे पहुंचे ने डीसी नूं मैमोरेंडम देने वास्ते, क्योंकि पंजाब अंदर सर दिन की सरकार हो चली है आम आदमी पार्टी की, तो जिहड़े मेन मुद्दे ने भावें वह बिजली का मुद्दा होवे, लगातार बिजली कट पावर कट लग रहे ने, जिस तो करके लगातार लोग जिहड़े ने परेशान ने, और पंजाब की जिहड़ी कानून व्यवस्था भी जिहड़ी वो वधिया हालत में नहीं है, वध तो बदतर कानून व्यवस्था है, और जिसको लैके अज श्रोमणी अकाली दल का वफद जिहड़ा डीसी दफ्तर पहुंचे और डीसी नूं मैमोरेंडम दिता गया, और आने वाले समय अंदर आख्या गया भी जेकर आम आदमी पार्टी ने पंजाब के लोगों की जनता की पुकार ना सुनी तो श्रोमणी अकाली दल जिहड़ा कि आने वाले समय अंदर वड्डा ते तिखा संघर्ष भी ऐलानन तो गुरेज नहीं करेगा। कैमरा पर्सन मुकेश बावना, सिकंदर पसरीचा, दैनिक सवेरा टीवी, अमृतसर। भारत के नंबर वन तंत्री गुरु शाम जी बंगाली गोल्ड मेडलिस्ट चौंटा शक्तियां दे माहिर बंगाल तो सिद्धि प्राप्त, हर जगह तो निराश ते मायूस भैन भरा एक बार जरूर फोन करो, हर समस्या का हल घर बैठे फोन ते, माई प्रोमिस 100% रिजल्ट, लव मैरिज सौंकण दुश्मन तो छुटकारा, पति पत्नी च कलेश, कीता किराया विदेश यात्रा, नौकरी कारोबार च परेशानी, कोर्ट केस रुस्से नूं मनाउणा होवे तां हुणे फोन कमाओ, 101% पक्का समाधान पाओ। मां वशीकरण ते मां मुटकरण दे सुपर स्पेशलिस्ट गुरु शाम जी बंगाली 9958635478।